तो आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप सभी अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज मैं एक मशीन सिरप के बारे में बात करता हूँ। इसको हमदर्द बनाती है, हमदर्द कंपनी बनाती है। आपको खांसी हो रही हो या सर्दी जुकाम हो या नज़ला या जो भी गले में दिक्कत हो रही हो या सांस लेने में तकलीफ हो रही है, तो आज के वीडियो में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप सभी अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज मैं एक मशीन सिरप के बारे में बात करता हूँ। इसको हमदर्द बनाती है, हमदर्द कंपनी बनाती है इसको। ये आयुर्वेदिक सिरप है। अगर आपको खांसी हो रही हो या सर्दी जुकाम हो या नज़ला या जो भी गले में दिक्कत हो रही हो या सांस लेने में तकलीफ हो रही है, तो इस सिरप को आप ले सकते हैं। इसको हमदर्द कंपनी बनाती है। इसका लेने का डोज है 10 ml सुबह, 10 ml शाम, गर्म पानी के साथ लेना है। और इससे भी आराम ना हो रहा हो तो आपके लिए एक मैं बेहतरीन सिरप और बताऊंगा। अगर ना हो आप कमेंट करना। धन्यवाद दोस्तों।